हाय गुड मॉर्निंग। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। एक खुशखबरी है जो आपको देनी थी एंड खुशखबरी ये है दैट दिल्ली में पोल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया था और बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई थी, लोग बीमार होने लगे थे। लेकिन कल रात को यहाँ पूरी रात बूंदाबांदी हुई है, बारिश हुई है। अभी भी थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो रही है और इसकी वजह से जहाँ तक मैं जानता हूँ अब मौसम में सुधार आ जाएगा और शायद पोल्यूशन का लेवल भी घटेगा। तो जब ज़रूरत ना है तो अपने घरों से ना निकलें, घर में रहें, सुरक्षित रहें। थैंक यू। आज का मौसम भी काफ़ी शानदार है, थोड़ा बादल है लेकिन अच्छा लग रहा है।